क्या आप जानते हैं भारत की सड़कों पर चल रहे इस विशाल ट्रक में 416 टायर लगे हैं। ये ट्रक इतना धीरे धीरे चलता है जिसे अपनी मंजिल पर पहुंचने में 1 साल का समय लगेगा। लेकिन ये ट्रक कहां से आया और क्या लोड करके ले जा रहा है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस ट्रक को खींचने के लिए आगे 2 ट्रक लगे हैं, वहीं इसके पीछे से भी एक ट्रक इसे धकेल रहा है। ये ट्रक जिस भी शहर से गुजरता है वहाँ लोगों की भीड़ इकट्ठा हो जाती है, इसीलिए इस ट्रक के साथ 725 लोगों की टीम हर समय साथ चलती है। आपको बता दें, ये ट्रक गुजरात के कांडला बंदरगाह से 12 महीने पहले चला था, जो राजस्थान से होते हुए पंजाब में पहुंच चुका है और अब यह भटिंडा रिफाइनरी तक जाएगा। इस ट्रक में रिफाइनरी के बड़े से रिएक्टर को लोड करके ले जाया जा रहा है।